अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अख्तर और जो मेरी आज की वीडियो है वो बजरी के हवाले से। आज मैं आपको बजरी की ज़ीरो से स्टार्ट करूँगा एक वीडियो और डिटेल से एक्स वाई जेड जितने भी मैंने इश्यूज़ हैं इसमें आपको वो उसके डिटेल से मैं आपको बताऊँगा। और जो मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी उसके मैंने कहा था कि उसके नीचे जो कमेंट्स आप करेंगे, जो आपके सवालात हों, उस सवालात के जवाब भी जो है वो इसी वीडियो में जो आपको मैं दूंगा। तो स्टार्ट करते हैं। बजरी बजरी एक बहुत ही आसान ब्रीड करने वाला बर्ड्स है और जब एक दफ़ा ये ब्रीड पे आ जाए तो उसके बाद जो है ये लगातार 3 से 4 साल बआसानी ब्रीड करता रहता है। और अगर आपने उसका अच्छा माहौल और अच्छी डाइट दें तो ये ब्रीड फिर रोकता नहीं है और बहुत अच्छी और बहुत कम प्राइस में जो है एक बहुत अच्छी ब्रीड ये शौकीन दोस्तों के लिए और कारोबारी हिसाब से भी बहुत एक अच्छा जानवर है। ब्रीडिंग इसकी जो एज होती है बजरी की वो 6 मंथ होती है। 6 मंथ तो ये अडल्ट हो जाता है। इसमें मेल और फीमेल की पहचान जो होती है वो मेल की जो चोंच होती है पिंक शेड में होगी, पर्पल शेड में होगी, ये डार्क ब्लू होगी। और फीमेल जो होगी वो लाइट ब्राउन होगी, डार्क ब्राउन हो सकती है, लाइट ब्राउन हो सकती है, वाइट हो सकती है और वाइट। ये जो कलर हैं ये फीमेल्स के हैं। और बजरी की जो मीटिंग की जो एज होती है वो 6 मंथ बाद स्टार्ट होती है। और इसके लिए ब्रीडिंग के लिए टेम्परेचर जो चाहिए तो वो बेहतरीन टेम्परेचर जो होता है ये 18 से लेके 28 के दरमियान पे जो है ये एक आइडियल टेम्परेचर है ब्रीड के लिए। और ये ब्रीड जो करते हैं, एक जो ले करते हैं मीटिंग के कितने दिन बाद करते हैं, ये 12 से लेके 15 दिन के बाद मीटिंग होने के 15 दिन बाद जो है वो 12 से 15 के दरमियान में ये एग लेग करते हैं। और अंडों की क्वांटिटी जो होती है इनकी 4 से लेके 8 एक कलज में ये एग ले करती हैं मादियाँ। एक एवरेज है, इससे ज़्यादा भी करती हैं कुछ मादियाँ। और अंडों में से बच्चे निकलने का टाइम जो है वो 19 से लेके 21 दिन का इसका टाइम है। साल में ये आसानी से 4 ब्रीड करती हैं और अगर इसको प्रोफेशनल तरीके से किया जाए तो ये 4 से लेके 6 के दरमियान ये ब्रीड करती हैं। 1 ईयर में 6 कलच जो है वो आसानी से इनके आ जाते हैं। इनका केज साइज़ जो होना चाहिए वो बेहतरीन केज साइज़ जो होता है वो 24 इंच फ्रंट, 15 इंच हाइट, 1 फुट जो है वो डीप। ये कम से कम का एक ब्रीडिंग सिंगल केज का एक ये केज साइज़ है, बेहतरीन साइज़ है। और जो बच्चे जो हैं वो फुल जो है वो सेल्फ होते हैं। 14 डेज़ से लेके 45 डेज़ के अंदर जो है ये सेल्फ हो जाते हैं। और इनके फैदर जो पूरे आते हैं, जो इनके फर आते हैं हैचिंग के बाद 35 से 40 डेज़। इनको अलग जो करना चाहिए पेरेंट्स से वो तकरीबन 10 दिन बाद इनको अलग करना चाहिए। अगर इन केस अगर अपने इनके बर्ड्स इनको पेरेंट्स इनके मारते नहीं है तो बॉक्स का साइज़ जो आइडियल होता है वो 8 इंच की हाइट होनी चाहिए और 6 बाई 6 की डायमेंशन चकोर होना चाहिए। बेहतरीन साइज़ है, मिनिमम ये होना चाहिए। इससे बड़ा हो तो मसला नहीं है। सॉफ्ट फूड लाजमी देना चाहिए क्योंकि आपने देखा होगा जब ये जंगलात में होते हैं तो इनका इनसार जो है वो बीज के ऊपर, सीड्स के ऊपर, बाजरे के ऊपर कम होता है और ज़्यादातर ग्रीनरी की तरफ होता है। लीव्स होता है, वेजिटेबल हो गए, फ्रूट्स हो गई, इन तरह की चीज़ें जो हैं वही ज़्यादा होती हैं। इनको सीड्स जो हैं वो कम अवेलेबल होते हैं। तो जो दोस्त अपने बर्ड्स को वेजिटेबल, फ्रूट्स और सैलड डीप वगैरह इस तरह की चीज़ें देते हैं तो उनके बर्ड्स ज़्यादा हेल्दी होते हैं बनस्बत जो लोग सिर्फ सीड्स के ऊपर रखते हैं, ये दाने के ऊपर जिसे कह सकते हैं आप रखते हैं उनके ऊपर। तो सबसे पहले जो है वो बात कर लेंगे मेल और फीमेल ब्रीडिंग के लिए क्या है जो इशू आते हैं। वो मैंने एक सवालात को आपके एक मर्ज करके या एक इस तरह से कि सिक्वेंस वाइज मैंने बना दिया है। तो सबसे पहले जो इशू आते हैं वो मेल और फीमेल का आता है। आपने मेल और फीमेल की पहचान मैंने आपको वीडियो में आपके नीचे आपको लास्ट में जो है वो आपको लिंक मिल जाएगा। मेल और फीमेल की पहचान आपको बहुत आसानी से हो जाएगी। मेल और फीमेल सबसे ज़्यादा मैंने जो सवाल आया उसमें सबसे ज़्यादा इशू ये आया है कि जब मैंने तस्वीरें से मांगी या वीडियो मांगी तो उसमें या तो दोनों मेल थे या दोनों फीमेल थी। तो सबसे पहले आप अपने मेल और फीमेल का कर लें। उसके बाद जो सवाल आता है कि ब्रीड नहीं करते तो दूसरा इशू ये आ रहा था कि उसकी एज कम होती है। हमेशा जो है वो 6 मंथ के बाद जो है पेयर जो है वो मीटिंग करता है या पेयर बनाता है। ये बहुत ज़्यादा इशू आते हैं कि पेयर हमारे बर्ड्स नहीं बनाते। तो हमेशा मेल फीमेल का कंफर्म होना चाहिए। उसके बाद उसकी एज पूरी होना चाहिए, 6 मंथ प्लस जो है वो होना चाहिए। मौसम का जो है वो एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो अगस्त से लेके अप्रैल तक जो है वो एक अच्छी ब्रीड आती है। उसके बाद 2-3 महीने जो है वो गर्मी के होते हैं, इसमें ब्रीड अच्छी नहीं रहती। तो कोशिश करें कि मौसम जो है वो अपने बर्ड्स का टेम्परेचर जो है जिस जगह पर अपने ब्रीड ले रहे हैं वो 18 से कम नहीं होना चाहिए और ब्रीड के मौसम में और 28 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये एक बेहतरीन जो है वो साइज़ ये होता है मौसम।
ब्रीड्स के हवाले से इसमें एक अच्छी ब्रीड और क्वांटिटी बढ़ती है। जब मौसम इस तरह का होता है तो उसमें क्वांटिटी बढ़ती है। यहाँ पर एक सवाल था केज का साइज़, मैंने ऊपर ही मेंशन कर दिया। केज का साइज़ जो है वो 2 फुट कम से कम सिंगल केज के लिए होना चाहिए। और कॉलोनी आप जितनी बड़ी बना सकते हैं, इशू नहीं है। अगर आप 15 बाई 15 फुट की अगर कॉलोनी बना रहे हैं तो इसके लिए इशू नहीं है। लेकिन सिर्फ एक ये होना चाहिए कि छत थोड़ी ऊँची होनी चाहिए। छत अगर नीची हुई या छत अगर प्लास्टिक की या टीन की अगर गर्मी पड़ती है तो सबसे ज़्यादा बस एक ये इशू आता है कि हीट से जो है वो बर्ड्स एक्सपायर होना शुरू होते हैं। तो छत जो है वो ऊंची होनी चाहिए। अगर यह लेंटर की छत है तो फिर इशू नहीं है। अगर छत 6 फुट से भी है तो मसला नहीं है। अगर प्लास्टिक की है छत इस टाइप की या लोहे की टीन की चादरों की है तो कम से कम जो है वो 8 फुट की हाइट का होना चाहिए। उसके नीचे आप बेहतर है कि इसके ऊपर कोई सेफ्टी पॉइंट भी डालें, कोई चादर डालें या ऐसी चीज़ जिससे गर्मी जो है वो, थर्माकोल एक बेहतरीन चीज़ है, गर्मी जो है वो नीचे की तरफ ना आए। ठीक है जनाब। बहुत सारे दोस्तों के सवाल थे मीटिंग करने के बाद कितने दिन बाद अंडे देते हैं। देखिए मीटिंग के जो है वो 10 से लेकर 15 दिन के बाद जो है वो अंडे देते हैं। अच्छा, एक यहाँ पर बहुत सारे दोस्त का इशू ये था कि वो अपने केज को जो है वो एक जगह से हटा के दूसरी जगह पे रहते हैं। यहाँ भी एक ये मसला आया था, एक सवाल था कि मेरे बर्ड्स अंडे नहीं देते। तो एक ये सबसे बड़ा मसला ये होता है कि केज को एक जगह, जैसे कि बहुत सारे दोस्त प्लेट्स के अंदर रहते हैं या उनके पास जगह कम है या धूप का ऐसा सीन है कि बहुत सारे दोस्त जो है वो अपने मौसम के हवाले से चेंज करते रहते हैं, डेली बेस पे चेंज करते हैं। कुछ दोस्त महीनों के हिसाब से चेंज करते हैं कि धूप आ रही है यहाँ से हटा के इधर कर दिया, हवा के हिसाब से करते हैं, बारिश के हिसाब से। तो कभी भी बर्ड्स ऐसा सेट नहीं होता जो ऐसी जगह पे केज रखा हुआ जो आपको बार बार जो है वो शिफ्ट करना पड़ता है, एक जगह से हटा के दूसरी जगह करना पड़ता है। इसमें नुकसान क्या होते हैं? इसमें नुकसान एक तो अगर आपके बर्ड्स ने अंडे दे दिए तो ज़्यादातर चांसेस ये होता है वो अंडे फेंक देता है, या अगर बच्चे हैं तो वो बच्चे मार देता है। जब बर्ड्स डिस्टर्ब होगा तो वो कभी भी जो है वो अच्छी ब्रीड नहीं कर पाएगा, ना वो कभी जो है वो कभी भी वो सेट नहीं होगा। एक दोस्त का सवाल था कि उनके जो पेयर तो लग गया है लेकिन बॉक्स के अंदर जो है वो उनके बर्ड्स नहीं जा रहे हैं, बॉक्स में डरते हैं। देखिए बॉक्स में ना जाने की 3-4 वजहें होती हैं। सिंगल केज में बॉक्स में से इस वजह से नहीं जाते, या तो बॉक्स का साइज़, एक दोस्त का सवाल था जब मैंने तस्वीरें ली तो बॉक्स का साइज़ बहुत छोटा था, और एक दोस्त का इशू ये आया था बॉक्स का मुंह बहुत छोटा था। तो अगर बॉक्स का साइज़ छोटा है, आपका बर्ड्स बड़ा है, तो वो बॉक्स में जाएगा नहीं और सही से अपने आप को कंफर्टेबल नहीं समझेगा और बॉक्स में वो ब्रीड नहीं करेगा। जैसे बहुत सारे दोस्त क्या करते हैं, फ्रेंचेस वाले जो हैं वो बॉक्स लगा देते हैं बजरी के अंदर, तो उसमें कभी भी हंडिया या बॉक्स कुछ भी हो उसमें नहीं जाएगा। बहुत सारे दोस्तों ने क्या किया था, घास डाल दी थी। बजरी को घास की कोई ज़रूरत नहीं होती है। अगर आपने बॉक्स लगाया हुआ तो लकड़ी का बारीक बारूदा जो होता है वो आप डाल दें, उसकी भी ज़रूरत नहीं होती है। अगर वो सिर्फ इसलिए डालते हैं कि लकड़ी सीधी अगर आपके पास स्ट्रेट है तो अंडे इधर इधर होते हैं। बारूदा डालने की वजह ये होती है कि अंडे एक जगह पर रहें। ठीक है। और कुलिया हंडी जिसको कहते हैं, अगर वो आप लगा रहे हैं तो उसमें कोई अपने बॉक्स में इसमें कोई बारूदा, कोई नेस्टिंग वगैरह बजरी को ज़रूरत नहीं होती है, ना कॉकटेल को ज़रूरत होती है। ठीक है जी। और दूसरी बात ये होती है कि आपने एक छोटे केज में बर्ड्स रखे हुए हैं, उसमें 3-4 जोड़े एक साथ हैं, तो उसमें अक्सर ये होता है कि एक मादी ऐसी होती है जो थोड़ी हैवी होती है, उसको मार रही होती है। तो इस वजह से भी जो है वो आप जब चेक किया करें कि मादी अगर किसी बर्ड्स को मार रही है, किसी मादी को मार रही है, तो ये भी रीज़न होता है कि फिर दूसरी मादी जो है वो कोई के बॉक्स में नहीं जाती। हालांकि वो ब्रीड पे होती है, अंडों पे होती है, लेकिन वो बॉक्स नहीं पकड़ती। इसका रीज़न ये होता है कि दूसरी मादी जो है उनको मार रही होती है, उनको केज सेट नहीं करने देती। तो कॉलोनी के अंदर सबसे ज़्यादा जो है मसला आता है कि जब मादी जो है वो बॉक्स पकड़ रही होती हैं तो ऐसी लोकेशन में दूसरी मादी का बॉक्स लगा होता है जिसका मुंह जो है वो दूसरी की तरफ होता है, और वो फिर उसको अंदर नहीं जाने दे रही होती, मार रही होती हैं सिर्फ अपनी आप को सेव करने के लिए। तो कोशिश कर रहे हैं कि कुलिया जो है ऐसी जगह पर लगाएं कि एक दूसरी मादी के करीब ना हो, एक दूसरी मादियों से लड़े ना सिर्फ कुलियों के ऊपर। तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न होता है कि मादी इस वजह से नहीं जाती। एक वजह ये होती है कि बहुत सारे दोस्तों ने धूप के अंदर, बिल्कुल बहुत तेज़ धूप के अंदर जो है वो मटकियाँ लगाई होती हैं, और मटकियाँ जो है वो अंदर से गर्म हो जाती हैं। तो मादी थोड़ी देर जाती है, उसकी हाँफती है, सांस फूलती है, उसको गर्मी, और वो फ़ौरन बाहर आ जाती है। तो इस तरह से भी कभी भी बर्ड जो है वो सेट नहीं होता। हमेशा जो है वो ऐसी जगह पे रखना चाहिए जहाँ पर जो है वो धूप ना लग रही हो, आपकी हांडी जो है वो गर्म ना हो रही हो। एक और दोस्त का सवाल था, उसके अंदर ये था कि मादी जाती है लेकिन बार बार बाहर आती है। उसका एक उनसे जब देखा गया तो उनकी कुलिया इतनी ढीली लगी हुई थी, जिसे कभी भी कोई हाथ लगाता था वो उनकी कुलिया बहुत ज़्यादा केज के अंदर जो है वो हिलती रहती थी। मादी डर के फ़ौरन बाहर आती थी। इसी सीज़न में उसने जो है वो बर्ड्स ने ब्रीड नहीं करी, हालांकि वो ब्रीड पे मादी थी, बार बार कुलिया जो है वो हिलती थी।
बहुत सारे दोस्त ऐसी कुलियाँ लगाते हैं कि वो हिलती रहती है, बर्ड्स भी उसके अंदर पकड़ जाता है। या कॉलोनी के अंदर ज़्यादा ये सा होता है कि उसके ऊपर बैठता है, इतनी ढीली उसको बांधी हुई होती है, जिस चीज़ के ऊपर दूसरी कोई मादी बैठती है और मादी एक अंदर होती है, या मेल फीमेल कोई भी बैठे तो वो कुलियाँ हिलने लगती है, तो अंदर से मादी निकल के बाहर आ जाती हैं। तो इसी तरह से अंडे भी ख़राब होते हैं और दूसरी मादी जो है फिर वो ठीक है। तो कोशिश करेंगे आपके बर्ड्स की जो कुलियाँ लगी वो ऐसी ना लगी हो कि वो हिल रही हो। बहुत ज़्यादा जब हिलती है तो वो फिर वो अंदर वाला बॉक्स हमेशा जब हिलता है तो बर्ड्स फ़ौरन बाहर आ जाता है और फिर वो जो अंडे हैं वो सब चीज़ें ख़राब होना शुरू हो जाती हैं। तो कोशिश करें कि ऐसा सीन ना हो कि टाइट लगे। और एक दूसरा सवाल ये था कि उसके बर्ड्स सेट नहीं हो रहे थे और फुल ब्रीड पे थे, पहले ब्रीड करते थे, उसके बाद उसने ब्रीड करना छोड़ दी थी। उसमें एक इशू ये आया था कि उनके उस दोस्त ने जो है वो जो अपने बॉक्स को ढका हुआ था धूप से बचाने के लिए या ठंड से बचाने के लिए, वो प्लास्टिक से ढका हुआ था और प्लास्टिक जो है वो बॉक्स के ऊपर लगती थी और जब हवा चलती थी वो बहुत ज़्यादा हिलता था। तो ये भी एक छोटे छोटे से पॉइंट्स ऐसे होते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा हम लोग नहीं समझ पाते और बर्ड डिस्टर्ब हो रहा था, उसका माहौल पसंद नहीं मिल रहा होता, तो फिर वो बर्ड्स ने ब्रीड नहीं करना छोड़ दी। और जब उन्होंने वो सारी चीज़ें देखी और जब उसको सेट किया तो वो बर्ड्स दोबारा वही बर्ड्स था जो सही ब्रीड करता था, वही डाइट, वही फूड्स, हर चीज़ वही थी। अच्छा, एक दोस्त थे मेरे नवीद, जिनको मैंने कुछ बजरी रिसेंटली दिए थे और काफ़ी मतलब वो 1.5 महीने तक यार बर्ड सेट नहीं हो रहे और अभी कल ही मुझे मिले थे और वो कहते हैं यार एक बच्चे निकलते हैं फिर दूसरे बच्चे निकाल देते हैं, जब एक दफ़ा बर्ड सेट हो जाएं तो फिर वो बहुत ज़्यादा अच्छे सेट हो जाते हैं। अच्छा, उनको सिर्फ उन्होंने शौक के लिए रखे हुए, बिज़नेस के हवाले से नहीं रखे हुए, वो डाइट बहुत आउट क्लास दे रहे हैं। वो बाजरे की क्वान्टिटी 10% बाजरा है, बकाया मोटी कंगनी और बारीक कंगनी और सनफ्लावर के ऊपर चला रहे हैं, 100 फुट डेली दे रहे हैं। भुट्टा वो हफ्ते में 2-3 दिन दे रहे होते हैं, मेथी और पालक ये सारी चीज़ें दे रहे होते हैं। तो उनके पास बहुत अच्छी माशाल्लाह से वो ब्रीड आ रही है और उनके पास जो बच्चे निकल रहे हैं, एक बच्चे बॉक्स से बाहर नहीं आते, मादी दूसरे अंडे दे देते क्योंकि मादी हेल्दी है तो उनको फीड बहुत अच्छी मिल रही है। तो कोशिश करें और वो डिस्टर्ब नहीं करते, सफाई का बहुत ज़्यादा ख्याल कर रहे हैं, तो बहुत अच्छी तरीके से उन्होंने रखा हुआ है। कोशिश करूँगा एक छोटी सी वीडियो उनकी बना के दिखाऊँ किस तरह से उन्होंने माशाल्लाह सेट किया हुआ है। अच्छा जी, धूप का इस बर्ड्स को आना ज़रूरी है। धूप ऐसी आना चाहिए या तो सुबह 2 घंटे आ जाए, शाम के 2 घंटे आ जाए, डायरेक्ट धूप कभी भी बर्ड्स को जो है वो 2 घंटे नहीं लगना चाहिए। गर्मियों के अंदर, सर्दियों के अंदर चल जाता है। अच्छा जी, फीड के अंदर अभी क्या क्या दिया जा रहा है? फीड के अंदर जो है वो इस वक्त जो है सिर्फ और सिर्फ मैं बाजरा दे रहा हूँ। बाजरा जो है वो 60% है और 40% कंगनी है, मोटी कंगनी है, और जो है वो 10% जो है वो सनफ्लावर। अभी बाजरा बहुत महंगा हुआ है इस तरह से। और एक मकई आती है, कुटी हुई मकई, वो भी आप डाल दें, वो लवर्स के लिए। और बजरी अगर आपके पास खा रहे हैं तो वो बेहतर है, बजरी वो खाते हैं तो बहुत अच्छा है। अच्छा, सबसे मेन चीज़ यहाँ पर जो है वो मौसम ब्रीड का स्टार्ट हो चुका है, तो इस वक्त जो है मैं लूसन डेली बेस पे देना शुरू कर दिया है। पालक हफ्ते में 1 दिन दे रहा हूँ और मेथी 15 दिन में 1 दिन। अच्छा जी, जिस दिन पालक देंगे उस दिन जो है वो लूसन नहीं देंगे और जिस दिन मेथी देंगे उस दिन लूसन नहीं देंगे। पालक की क्वांटिटी एक पत्ता दरमियाना 4 इंच का एक सिंगल केज के लिए बहुत है, अगर बच्चे निकले हुए हैं तो 2 पत्ते। और मेथी के 3 से 4 जो है वो टहनियाँ, अगर वो आपके पास 12 इंची का एक अगर मेथी का दाना, वैसे नॉर्मली 8 इंची का होता है एक डंटल, अगर तो 3 से 4 डंटल मेथी की 15 दिन में 1 दिन। और 100 फुट के अंदर जो है वो लौकी, खीरा, गाजर, चुकंदर, बहुत बेहतरीन चीज़ें। लौकी, खीरा, गाजर, इसको आप कश कर लें और चुकंदर को ये आप अगर डेली बेस पे दे सकते हैं तो ये बहुत आउट क्लास है। और जिसके बच्चे निकले हुए हैं उनके लिए तो ये बहुत ही आउट क्लास, क्योंकि बच्चे की ग्रोथ हेल्दी होती है, बच्चों का साइज़ जो है वो गेन करता है। स्पेशली एग्जीबिशन अगर आपने रखे हुए हैं तो आपको ज़रूरी है कि आप डेली बेस पे जो है वो 100 फुट दें, तो उसका रिजल्ट अच्छा आएगा। अगर आप 100 फुट नहीं दे सकते एग्जीबिशन को तो आप इतना अच्छा रिजल्ट नहीं ले सकते। ठीक है जनाब। अच्छा जी, अब चलते हैं सवालात की तरफ। एक दोस्त, ये सारे सवालात ही थे, उनके मैंने जवाब बना के दिए हैं आप। अच्छा, सैलेड लीफ भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है उसके लिए, बजरी की ब्रीड के लिए। अच्छा, अब सवालात के अंदर जो है वो एक दोस्त का सवाल था, सवालात ये थे कि 2 मादाएँ एक साथ रहती हैं, मेरे पास मेल नहीं था और जब मैं मेल लेके आया तो वो दोनों मादा आपस में लगी रहती हैं, वो मेल के साथ अटैच नहीं होती। सेम सवाल दूसरे दोस्त का ये था कि 2 मेल मेरे साथ एक साथ थे और मेरे पास मादा नहीं थी। जब मैं मादा लेके आया, या मुझे पता नहीं था, तो जब मैं मादा लेके आया तो वो दोनों मेल आपस में लगे रहते हैं
फीमेल के साथ अटैच नहीं होते। तो ये कभी भी ऐसा नहीं होगा आपने 2 मेल एक साथ ला के छोड़ दिए, अगर 2 सिंगल मदर थी तो आपको हमेशा जो है जब एक साथ 2 बर्ड्स होते हैं तो वो इतने ज़्यादा अटैच हो जाते हैं, तो फिर वो दूसरे के साथ बहुत कम ऐसा होता है कि वो अटैच करें, दूसरों को एक्सेप्ट करेंगे। तो उसका हल ये है कि आप सिंगल केज में रखें और बिल्कुल दोनों को हटा के एक दूसरे को नज़र ना आए ऐसी जगह पर रखें, और उसके बाद जो है वो मेल फीमेल को डालें तो वो पेयर करेगा। वरना वो हमेशा जो है आप बॉक्स भी लगा देंगे, कुछ भी कर लेंगे तो ज़्यादातर चांसेस यही होंगे कि वो आपस में दोनों मेल एक साथ लगे रहेंगे और दोनों फीमेल जो है वो एक साथ लगी रहेंगी। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। एक दोस्त का सवाल था कि मेरे पास एक जोड़ा था, उसने 3 बार ब्रीड करी, अच्छी ब्रीड करी, 4-5 की एवरेज थी, और उसके बाद उसने बिल्कुल ही ब्रीड करना छोड़ दी, इसकी क्या वजह हो सकती है? अच्छा जी, देखें, आपने उनसे जब मैंने पूछा तो उनका ये सवाल था कि मैंने जो उनसे ब्रीड ली वो गर्मियों में ली। अब गर्मियों में उन्होंने इतनी ब्रीड उनसे ली और उसकी डाइट उनसे जब मैंने पूछी गई तो उनकी डाइट बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी। तो जब उन्होंने डाइट अच्छी नहीं दी तो उनका बर्ड्स जो है जब ब्रीडिंग सीज़न आया तो वो वीक हो गया है। तो अब उनके लिए क्या है कि उस बर्ड्स को तकरीबन 15 दिन अलग करें, बॉक्स हटाएं, अच्छी डाइट दें, सॉफ्ट फूड दें, डेली बेस पर जो लूसन दें, मोटी कंगी का इस्तेमाल ज़्यादा कराएं, डेली बेस पे जो है वो सॉफ्ट फूड दें और 15 दिन बाद बॉक्स लगा दें। इंशाल्लाह वो पेयर जो है वो ब्रीड कर देगा। और विटामिन में जो है वो परमासोल आप हफ्ते में 2 दिन 3 दिन चलाएं ताकि जो है वो जल्द से जल्द रिकवर करे और ब्रीड पे आ जाए। एक दोस्त का सवाल था कि एक जोड़ा था मेरे पास जो अच्छी ब्रीड करता था, लेकिन जब उसने बच्चे अच्छे निकालता था लेकिन अब जो है उस बच्चों के जो है वो पर झड़ जाते हैं, पूरे गंजे हो जाते हैं। इसमें 2 कंडीशंस हैं यहाँ पर। एक कंडीशन ये है कि एक पर का झड़ना होता है कि बर्ड्स फर्स्ट टाइम ब्रीड करता है, कैल्शियम की कमी होती है मादा के अंदर, तो बच्चे अच्छे नहीं होते, लेकिन उसमें बिल्कुल गंजे बच्चे नहीं होते, एक आध कलियाँ जड़ती हैं और जब बच्चे सेल्फ फीड पे आते हैं तो वो रिकवर होते हैं, कलियाँ पूरी हो जाती हैं। तो इसमें कोई इशू की बात नहीं है। वो दूसरी दफ़ा जब मादी एक हड्डी देगी तो उससे अच्छा है। उसके बाद ये होता है कि दोनों मेल फीमेल जो हैं वो एक ही जोड़े के थे। इनके बाद जो इशू आया था वो इनके पास कॉलोनी के थे और ज़्यादातर चांसेस ये के थे मेल और फीमेल एक ही जोड़े के बच्चे थे, मतलब वो बहन भाई थे। जब उसमें क्रॉसिंग होती है तो उसमें बीमारियाँ जो हैं वो बढ़ने के चांसेस होते हैं। शुरू में एक आध ब्रीड अच्छी आती है कि वो शुरू की जो ब्रीड होती है वो हमेशा हेल्दी होती है। जब बर्ड्स ब्रीड हल्का होता जाता है, ब्रीड करके कमज़ोर होता है, तो फिर वो ब्रीड के ऊपर फ़र्क आता है। तो उसके बाद जो हुआ उनके पास जो है वो ब्रीड अच्छी नहीं आ रही, तो फिर उन्होंने जब वो उनको कहा गया कि इसको आप अलग करें, तो उसके बाद जो है वो बच्चे उसी मेल के बच्चे भी अच्छे हैं और फीमेल के भी, वो आपस में दोनों एक ही पेयर के जो है वो बच्चे थे। तो इस तरह से जो है इनके जो है वो अच्छे हो गए। अच्छा जी, सिंगल केज में हैं, बच्चे मार देते हैं। अच्छा जी, बच्चे मारने के 3-4 वजूहात होती हैं। एक पेयर थोड़ा सा जो है वो डिस्टर्ब होता है, अपने बच्चे मार देता है, वो कभी भी बच्चे नहीं पालता। एक वजह ये होती है कि फीड अच्छी नहीं मिल रही होती, कि बच्चे बहुत छोटे होते हैं, अंडे से निकलते हैं और मर जाते हैं। तो उसकी वजह ये होती है कि पेयर की एज कम होती है। 6 माह से कम की अगर मादी फर्स्ट टाइम ब्रीड कर रही होती है तो वो अक्सर फर्स्ट टाइम अपने बच्चे मार देती है। उसमें फर्स्ट टाइम में बहुत सारे इशू आते हैं। फर्स्ट टाइम में उसने अपने बच्चे मार दिए तो कोई इशू की बात नहीं है। अगर अपने फर्स्ट टाइम सही पाले और दूसरी तीसरी बार बच्चे मारे तो उसका रीज़न ये होता है कि आपने फीड सही से नहीं दे रहे, या सिंगल केज में है तो फीड का सबसे बड़ा इशू आता है, फीड का, सॉफ्ट फूड का, या मेल जो है अपने बर्ड्स को जो है बच्चों को फीड नहीं करा रहा होगा तो आपको मेल चेंज कर देना चाहिए। अगर 1, 2, 3 दफ़ा में मारे तो उसके बाद, अगर फर्स्ट दफ़ा में 1 दफ़ा हो तो ऐसा कोई मसले की बात नहीं है, बच्चे हटा के दूसरी जगह पर कर दें। अच्छा, एक यहाँ पर एक मसला आता है, एक दोस्त का सवाल था कि बच्चे जो है वो बिल्कुल सूखे, कमज़ोर और वो हो जाते हैं, बिल्कुल ही हड्डियाँ उनकी नज़र आने शुरू हो जाती हैं। देखिए, ये बर्ड्स के अंदर कमज़ोरी होती है, इसको आपको फ़ौरन जोड़ा तोड़ना होगा। आप इसको जितनी जल्दी जोड़ा तोड़ेंगे तो बेहतर रहेगा। अगर फिर भी दोबारा मेल वाली साइड या फीमेल वाली साइड जो बच्चे कमज़ोर हो रहे हैं तो ऐसे पेयर को आप हटा दें, क्योंकि बर्ड सीज़न में, ब्रीडिंग सीज़न में हम लोग कहते हैं कि केज 100% पूरे चल रहे हो। अगर मेरे पास 10 केज हैं तो मेरी कोशिश ये होती है कि 10 की 10 100% ब्रीड कर रहे हो। अगर कोई ब्रीडिंग सीज़न के अंदर अगर कोई मसला कर रहा है उसके ऊपर हम एक्सपेरिमेंट नहीं करते, उसको हटाते हैं और उसकी जगह नया पेयर डालते हैं ताकि जो है वो टाइम ज़ाया ना हो। ठीक है। एक दोस्त का सवाल था कि मेरी मादा जो है, फीमेल जो है बजरी की, वो जोड़ा किसी मेल के साथ, मैंने बहुत सारे मेल चेंज किए, वो नहीं बनाती है। तो उसको जब चेक किया गया तो उस मादी को बहुत ज़्यादा चर्बी थी। तो उस मादी की, जिस मादी को चर्बी होती तो अक्सरियत वो आपको पता नहीं चलता कि उसका पेयर तो बना होता, लेकिन वो इतनी ज़्यादा सुस्त थी, बहुत ज़्यादा हैवी हो गई थी, बहुत ज़्यादा सुस्त होकर एक जगह पर बैठी रहती। तो ऐसे पेयर भी जो है वो
जोड़ा नहीं बनाएंगे। जो बहुत ज़्यादा मादी नर बहुत ज़्यादा एक्टिव है, नर हमेशा जो है उसके पास जाने की कोशिश करता है, लेकिन मादा जो है वो पीछे हट जाती है, सुस्त रहती है, पर फुला के बैठती है। तो मादा जो है वो इतनी ज़्यादा, उसको सीने पे भी बहुत ज़्यादा चर्बी आई हुई थी, मतलब कि जहाँ पर पोटा है इसका उस पर भी चर्बी थी और वैन पे भी चर्बी थी। मादा जो है वो बहुत ज़्यादा एज की हो गई थी, तो वो अब जो है वो इस काबिल नहीं रही थी कि वो ब्रीड कर सके। जब मैंने उनसे तस्वीरें मांगी, उनसे एज पूछी, तो उन्होंने कहा कि वो बहुत ज़्यादा मेरे पास पुरानी मादा है और मेल जो है वो बिल्कुल यंग है। तो जब बहुत ज़्यादा एज की मादा हो जाती है तो फिर भी वो इंटरेस्ट नहीं करती है मेल के अंदर। ठीक है जी। अच्छा, एक यहाँ पर सवाल था कि मेल मादा जो है वो मेल को मारती है। मेल मस्त है, मादा भी ठीक है, मस्त है, लेकिन मेल जब जाता है उसके पास उसको मारती है। तो जब इन दोस्त से पता किया गया तो इसकी जो मेल था वो एज में छोटा था और फीमेल जो है वो थोड़ी बड़ी एज की थी। आपको अच्छा अगर रिज़ल्ट लेना है तो हमेशा मेल जो है वो फीमेल से 4-5 महीने या 2 महीने, मिनिमम 1 महीना बड़ा आप डालें तो बहुत जल्दी जो है वो मेल फ़ौरन ब्रीड पे आ जाती है, फीमेल फ़ौरन ब्रीड पे आ जाती है। अच्छा, कोशिश ये करना चाहिए कि जिस केज में आप बर्ड्स डाल लें, कोई सा भी बर्ड्स हो, छोटे हों या बड़े हों, पहले मेल को डालें, उसके बाद फीमेल डालें और उसके बाद जो है वो 3 से 4 दिन बाद बॉक्स लगाएं। हमेशा मेल को डालने के बाद जो है वो फीमेल को उस केज में डालें, मतलब 3 से 4-6 घंटे बाद, 1 दिन बाद। पहले 1 दिन मेल को डाल के छोड़ें उस केज में। मेल जब बिल्कुल सेट हो जाए, खाना वाना लगाने के बाद, दाना वाना पानी, मादा छोड़ें, उसके 3 से 4 दिन बाद जो है वो बॉक्स लगाएं या हांडी या जो भी आप लगाना चाहते हैं आप वो लगाएं। अच्छा जी, एक दोस्त का सवाल था कि मेरी मादा को जो है वो फ़ीमेल बजरी की, उसको जो है वो चर्बी हो गई है। तो मैंने उनसे कहा कि केज का साइज़ छोटा होगा, इस वजह से चर्बी हो गई। उन्होंने कहा ये भी तो है, एक मेरा तो एक तो कॉलोनी में भी कुछ चर्बी हो गई। तो फिर मैंने उन दोनों का उसका जवाब दिया कि इनका केज का साइज़ जो था वो 15 बाई 15 इंच का था और अंदर जो है वो बहुत बड़ी मटकी लगाई हुई थी। तो उड़ने की जगह 6-7 इंच की जगह कम बची थी और लकड़ी जो इन्होंने बिल्कुल नीचे लगाई हुई थी मादी, और बॉक्स जो है वो बिल्कुल नीचे लगा हुआ था। तो मादी जो है वो बिल्कुल उड़ तर के ज़मीन पे बैठती थी, खाना खाती थी और बॉक्स में जाती थी। वो ज़्यादातर बॉक्स से बाहर ही नहीं आती थी। तो चर्बी होने की ये वजह, एक वजह ये होती है। चर्बी की बहुत सारी वजहें होती हैं मादी के अंदर होने की। आपका केज का साइज़ जो है वो कम से कम 2 फुट का होना चाहिए, उसकी जो है वो लेंथ, और एक स्टिक जो है वो ऊपर लगी होनी चाहिए और एक स्टिक नीचे लगी होनी चाहिए, और बॉक्स जो है वो आपका हैंडी जो है बिल्कुल ऊपर लगनी चाहिए ताकि, और खाने का बर्तन जो है वो दूसरी तरफ होना चाहिए। उड़ के जो है मादी नीचे जाए फिर वापसी आए। बार बार अगर फीड लेने जा रही है तो उसकी चर्बी खुलती है। कॉलोनी में चर्बी क्यों होती है? कॉलोनी तो बहुत बड़ी, दोस्तों का सवाल था कि कॉलोनी तो इतनी बड़ी होती है, इसमें तो उड़ने की जगह होती है और फिर भी मादी चर्बी हो जाती है। कॉलोनी की चर्बी की 3 से 4 वजह होती हैं। सबसे पहली वजह ये होती है कि एक मादी बॉक्स में जाती है और बहुत सारे नर आपके पास एक्स्ट्रा होते हैं। सबसे कॉमन आपने देखा होगा, जिस ही मादी बाहर आती है तो सारे मेल जो है उसके ऊपर चढ़ना शुरू हो जाते हैं, उसको जो है वो डिस्टर्ब करते हैं बहुत ज़्यादा, आपने देखा होगा। तो वो मादी डर के खाना उठाती है और फ़ौरन बॉक्स में चली जाती है। वो कभी भी आपने बाहर नहीं देखा होगा उड़ते हुए उसको। वो हमेशा ऐसे टाइम पे आती है, हमेशा या तो सुबह सुबह के टाइम पे बॉक्स से बाहर आती है या शाम के टाइम पे बाहर आती है। तो वो डरी रहती है, हमेशा बॉक्स के अंदर रहती है। एक वजह ये होती है। दूसरी वजह ये होती है कि मेल जो है उसको, दूसरी फीमेल जो है उसको बहुत ज़्यादा मारती हैं और इस वजह से जो है वो मादी ज़्यादातर बाहर नहीं आती है। अब लड़ाई होती है बॉक्स के ऊपर तो वो चाहती है कि मैं बॉक्स के अंदर ही रहूँ कि दूसरी मादी अंदर ना घुस जाए, तो ऐसी मादियों को भी चर्बी होती है। तीसरी वजह ये होती है कि जो मादियाँ अनफर्टाइल एग करती हैं, आपने देखा होगा वो 6 अंडे देंगी, उसके बाद दोबारा 6 अंडे दे देंगी, फिर उसके बाद 6, इस तरह से बॉक्स के अंदर 18, 19, 20 अंडे रहते हैं और वो मादी बॉक्स के अंदर ही बैठी रहती है, बाहर नहीं आती है, तो वो बहुत कम बाहर आती है। तो ऐसी मादियों को भी चर्बी बहुत ज़्यादा हो जाती है। और कुछ मादियाँ ऐसी होती हैं जो ब्रीड करती हैं, फिर दोबारा अंडे देती हैं, फिर बच्चे बाहर नहीं आते और दोबारा अंडे दे देती हैं और अक्सर उसका मेल ही फीड कर रहा होता है। ये कॉलोनी के सारे सीन है। तो ऐसी मादी को भी जो है वो चर्बी हो जाती है। तो जो मादी अगर अनफर्टाइल एग कर रही है तो उसको मादी को आप फ़ौरन हटा दें, उसका मेल चेंज कर दें। कॉलोनी में है तो उस जोड़े को आप फ़ौरन हटा दें। ओके, एक दूसरा सवाल था यहाँ पर कि मेरे जब बच्चे होते हैं बिल्कुल हेल्दी होते हैं, पेरेंट्स के साथ जब बिल्कुल हेल्दी रहते हैं, उसके बाद फ़ौरन जो है वो जैसे मैं अलग करता हूँ वो कमज़ोर होकर मर जाते हैं, मोशन लग जाते हैं या कमज़ोर हो जाते हैं। देखिए जी, बच्चों की आदत होती है कि हमेशा जो है वो बाजरा ट्रे में गिरा होगा या नीचे होगा तो वो उसको उठा के खाते हैं। तो हमेशा जो है वो अपनी पीठ खा रहे होते हैं। मोशन होने की सबसे मेन रीज़न ये होता है। दूसरी बात, उनके पेरेंट्स जो हैं वो उनको मुंह में चबा के दाना बिल्कुल बारीक करके दे रहे होते हैं। तो सबसे, और जो है हम लोग जो हैं वो डायरेक्टली बाजरे पे ले आते हैं। जिन दोस्त का ये मसला आया था वो ये क्या करते थे, वो मोटा बाजरा नहीं देते थे और कंगनी का इस्तेमाल बहुत कम करते थे। तो अगर आपको ऐसा इशू आ रहा है
तो सबसे पहले अगर आपके बर्ड्स के जो है वो मेल फीमेल बच्चों को नहीं मार रही तो कोशिश करें कि 10 दिन तक जो है वो अपने एक साथ रहने दें। पेरेंट के साथ बच्चे जब तक फीड करते हैं तो हेल्दी रहते हैं और अच्छे रहते हैं। और अगर पेरेंट्स फ़ौरन को मार देते हैं तो आप उनको अलग जब कर रहे हैं, इतने बड़े हैं कि वो किसी कुलिया में नहीं जा सकते, किसी और में बैलेंस नहीं हो सकते, तो उनको आप अलग करने के बाद डेली बेस पे आप लौकी, खीरा, चुकंदर ऐसी चीज़ देंगे और मोटी कंगनी का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा कराएंगे। बाजरा डायरेक्ट लाइए बाजरे पे नहीं लेके आएंगे। 5 से लेकर 6 दिन तक जो है वो बारीक कंगनी पे आप रखेंगे। मोटी कंगनी या बारीक कंगनी कोई सी भी इसमें कंगनी हो उस पर आप रखेंगे 5 से 6 दिन। जब वो अच्छी तरीके से फीड खाने लगेंगे और सॉफ्ट फूड भी आप डेली बेस पे उनको देंगे, ठीक है। सॉफ्ट फूड बहुत शौक से खाते हैं। अच्छा, अब सबसे जो मेन सवाल थे वो ये है कि अनफर्टाइल एग्स होते हैं, इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है। देखिए, अनफर्टाइल एग्स होने की वजह बहुत सारी वजह हैं, बहुत सारे इसमें पॉइंट्स आए हैं। सबसे मेन चीज़ होती है जो अनफर्टाइल एग्स होते हैं, उसमें घबराने की बात ये नहीं होती कि फ़र्स्ट टाइम अगर पेयर ब्रीड कर रहा है, मादी और फीमेल अगर फ़र्स्ट टाइम ब्रीड है या मादी की एज कम है, मेल की ज़्यादा है, इसमें ज़्यादातर मेल का होता है। अगर मेल की एज कम है तो फर्स्ट टाइम हमेशा ऐसा होता है कि अनफर्टाइल एग्स हो जाते हैं, तो मसले की बात नहीं है। अगर 6-5.5 महीने में बर्ड्स ब्रीड पे आता है तो कभी कभार ऐसा नहीं होता कि अनफर्टाइल एग्स हो रहे हैं, तो फर्स्ट टाइम ब्रीड में जो है वो अनफर्टाइल एग्स हो जाते हैं। इसमें कोई मसले की बात नहीं है, मतलब कि अंडों में बच्चे नहीं बनते, पानी रहता है। अगर मेल बार बार फीमेल बार बार कर रहा है तो आपको पेयर चेंज करना चाहिए, मेल फीमेल को चेंज करना चाहिए। और उसकी एक रीज़न सबसे बड़ी क्या होती है, मेल के स्पर्म्स जो है वो सही से मीटिंग नहीं कर पाते। कॉलोनी में ये होता है कि मेल एक दूसरे को मार रहे होते हैं, तो कॉलोनी के अंदर ये होता है। कैल्शियम की कमी से भी अनफर्टाइल एग्स होते हैं। मादी बहुत ज़्यादा ब्रीड कर चुकी हो, जब भी वो अनफर्टाइल एग करना बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा हो जाए तब भी ये इश्यूज़ आते हैं। कैल्शियम की कमी सबसे ज़्यादा, अगर आप अपने बर्ड्स को सॉफ्ट फूड का इस्तेमाल नहीं करा रहे तो अनफर्टाइल एग्स होना शुरू होते हैं। अक्सर ऐसा होता है कि सारे के सारे अनफर्टाइल एग हो रहे होते हैं। वो हमेशा फर्स्ट टाइम ब्रीड में होता है कि सारे के सारे अंडे जो है वो एक भी जो है वो अंडा फर्टाइल नहीं हुआ, सारे अनफर्टाइल हुए। एक रीज़न ये होता है कि मादियाँ होती हैं एक साथ कॉलोनी के अंदर, उसमें तो आपस में 2 मादियाँ जो है वो पेयरिंग कर लेती हैं और कैच में जाना शुरू कर देती हैं, बॉक्स में जाना शुरू कर देती हैं, और दोनों मादियाँ अंडे ले कर रही होती हैं। बजरी के अंदर भी ऐसा होता है। तो वो जाहिर सी बात है, जब मेल उसके साथ मीट नहीं होगा तो मादी कभी भी जो है वो अंडों में से बच्चे नहीं निकलेंगे। ये रीज़न कॉलोनी के अंदर बहुत होता है। सिंगल केज में एक दोस्त का एक्सपीरियंस ये था कि मादियाँ उसकी बिल्कुल रेडी थी और उन्होंने डाले, और डालते के साथ 3-4 दिन में जो है वो मादी ने अंडे देना शुरू कर दिए, और 21 दिन बाद जो है उन्होंने चेक किया तो सारे अंडे जो है वो अनफर्टाइल थे, उसमें एक भी अच्छा नहीं निकला। तो उसका रीज़न ये था, उन्होंने सारी मादियाँ एक साथ रखी हुई थी, मेल एक साथ रखे हुए थे, और मादी जो है वो हीट पे आ गई, ब्रीड पे आ गई। जिसे उन्होंने केज में डाला, 3 दिन में उनको कुलिया मिली और उसने अंडे देने शुरू कर दिए। तो मेल के साथ उसकी मीट नहीं हुई, सेट नहीं हुआ, तो बिना जो है वो मेल के उसने अंडे दिए, तो इस वजह से वो अनफर्टाइल एग रहे। उनका सवाल ये था कि मेरी मादी की एज जो है वो फीमेल की बजरी की पूरी है, 8 महीने की है, हेल्दी है, एक्टिव है, साइज़ में पूरी है, अंडे सही दिए हैं, क्वांटिटी में दिए हैं, 8 अंडे दिए हैं। उसके बावजूद जो है वो और पूरा टाइम बैठी है, हिली भी नहीं, उसके बाद अंडे ख़राब हुए। तो उसकी वजह भी ये थी कि उनकी मादी जब बात हुई तो सारी पता चला कि वो मादी जो है वो बिल्कुल रेडी थी, अंडे देना शुरू कर दिए थे, और इन्होंने फिर जो है वो मेल उसके साथ डाला। एक ये वजह होती है। दूसरी वजह ये होती है कि मादियाँ अंडे दे रही हैं, उसके बाद अनफर्टाइल्स हो रहे हैं। तो उसमें क्या होता है कि आप केज को बार बार हिलाते हैं, या केज एक जगह पे है, या बॉक्स आप बार बार चेक कर रहे हैं, मादी बार बार बाहर आ रही है, या कोई जानवर ऐसा आपके केज में बॉक्स में जा रहा है, तो बॉक्स में जो है वो बच्चे बाहर मादी बार बार बाहर आ रही है। अच्छा, ऐसा होता है कि मादी ने अंडे दिए, बैठी भी थी, आपने उसको छेड़ा, 3-4 दिन बाद वो अंडों से उड़ गई, 3-4 दिन वो अंडों पे बैठी रही, उसके बाद 3-4 दिन के लिए, 2 दिन के लिए उड़ गई, और जितने भी अंडे हैं मादी दोबारा बैठ भी जाएगी, तो फिर वो फर्टाइल एग्स कभी भी नहीं होंगे। ये बात याद रखिएगा। जब अगर मादी ने अंडे दिए और अंडों पे नहीं बैठी और 3 से 5 दिन बाद अंडों पे बैठी, तो सारे अंडे फर्टाइल्स होंगे। एक दफ़ा मादी अंडों पे बैठ जाए और फिर उड़ जाए और फिर दोबारा बैठे, तो वो अंडे कभी भी फर्टाइल नहीं होंगे। बेशक अगर मादी ने अंडे दिए, 6 अंडे दे दिए और 6 दिन तक अंडों पे नहीं बैठी, एक दिन भी नहीं बैठी, और 6 दिन बाद बैठना शुरू करी, तो याद रखिएगा कि सारे के सारे फर्टाइल एग्स हो जाएंगे। उसकी वजह ये होती है कि एक प्रोसेस जब फर्टिलिटी का शुरू होता है, तो उसमें से अगर मादी उड़ जाए तो फिर वो दोबारा शुरू नहीं होता। ठीक है, जब एक प्रोसेस शुरू नहीं हुआ और अंडे रखे हुए हैं, सेव हैं, तो वो अंडों में से बच्चे निकल जाएंगे। ठीक है, तो कोशिश ये करा करें कि मादी अंडे दे दे और तो उसको आप डिस्टर्ब ना करें, उसको आप हिलाएं। अच्छा, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, मादी अंडे दे रही होती है, उसको उठा उठा के चेक कर रहे होते हैं कि कितने अंडे दिए हमें। एक ये रीज़न बहुत बड़ा होता है अनफर्टाइल एग्स का।
कैल्शियम की कमी से बहुत ज़्यादा जो है वो अंडे फर्टाइल्स होते हैं। मादी शुरू में अंडे बहुत अच्छे दे रही थी, क्वांटिटी भी कम हो जाती है अगर कैल्शियम की कमी हो। जैसे कि मादी अगर 8-9 अंडे दे रही थी, 7 दे रही थी, 6 दे रही थी, तो क्वांटिटी भी कम हो जाती है, 3-4 पे भी आते हैं। ये भी बहुत सारे दोस्तों के सवाल थे। तो आप अपनी कैल्शियम का इंटेक बढ़ा दें। सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ जो है वो कैल्शियम के लिए जो है वो एग शेल्स हैं। उसके अलावा अगर आपने समुद्री झाग, ये आपके बर्ड्स में लाजमी होना चाहिए, ठीक है। ये एक बहुत अच्छी सोर्स है कैल्शियम की। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी हो, और जो आप दोस्तों के सवाल हो वो भी आप कमेंट्स कर सकते हैं। उसके भी मैं आपको इसी वीडियो के आप लास्ट में कमेंट्स कर दें। जो आप मुझसे मिस हो गए होंगे, बहुत सारे यकीनन सवाल मिस हुए होंगे, तो आप वो सवाल जो हैं वो आप कर सकते हैं। मैं मज़ीद जो है वो उसके ऊपर वीडियो बना के, और इंशाल्लाह आने वाली वीडियो में कुछ मैंने सिंगल केजेस में बर्ड्स रखे मैं एक साथ, उनको कल उनकी पेयरिंग करेंगे तो वो भी आपसे शेयर करेंगे, और इंशाल्लाह उनका रिजल्ट भी आपको देंगे। उम्मीद आपको वीडियो अच्छी लगी हुई। कमेंट्स करें, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह।